बहुत समय पहले नर्मदा नदी के तट पर एक कंचनवटी नामक नगर तो बसा हुआ था। यह नगर चारों ओर से हरियाली और सुंदरता से भरा था। नगर के पश्चिम दिशा में एक मरुभूमि थी। उस मरुभूमि के बीच एक बहुत ही विशाल और प्राचीन पाकड़ का वृक्ष खड़ा था। वृक्ष इतना घना और विशाल था कि उसकी छाया में सैकड़ों लोग एक साथ ठहर सकते थे। उस पाकड़ के पेड़ की ऊंचाई आकाश को छूती प्रतीत होती थी। उस वृक्ष की डालियों पर एक चील ने अपना घर बनाया था और उसी पेड़ के नीचे एक खोखले बिल में एक अस्यारिन रहती थी। भले ही वे दोनों अलग जाति के जीव थे, परंतु उनमें गहरी मित्रता थी। वे एक दूसरे के सुख दुख की साथी थीं और हमेशा एक दूसरे का साथ निभाती थीं। एक दिन चील और सियारिन ने देखा कि नगर की स्त्रियां स्नान करके व्रत का नियम निभा रही हैं। वे सभी स्त्रियां जितिया व्रत रख रही थीं। वे उपवास कर रही थीं और भगवान जीत वाहन की पूजा कर रही थीं। यह देखकर चील ने सियारिन से कहा। चील बोली, बहन, देखो, ये स्त्रियां कितनी श्रद्धा और भक्ति से व्रत कर रही हैं। कहते हैं कि यह व्रत संतान की दीर्घायु और सुख समृद्धि के लिए रखा जाता है। क्यों न हम भी यह व्रत करें? इससे हमारे अगले जन्म का भी कल्याण होगा। सियारिन को भी यह बात उचित लगी। दोनों ने प्रण लिया कि वे भी भगवान बिस्सन जीत वाहन श्वामर की पूजा करते हुए बिना अन्न और जल ग्रहण किए यह व्रत करेंगी। उन्होंने उसी क्षण संकल्प लिया और निर्जला व्रत शुरू कर दिया। उसी दिन नगर में एक बड़े व्यापारी की मृत्यु हो गई। उसका अंतिम संस्कार मरुभूमि में उसी पाकड़ के वृक्ष के पास किया गया। जैसे ही रात हुई, मौसम अचानक बिगड़ गया। तेज आंधी चलने लगी, बिजली कड़कने लगी और बादल जोर जोर से गरजने लगे। चारों ओर घनघोर अंधेरा छा गया। सियारिन भूखी प्यासी थी। उसने व्यापारी के शव को देखा और उसका मन डगमगाने लगा। वह खुद को रोक न पाई और शव का मांस खा लिया। इस प्रकार उसका व्रत भंग हो गया। दूसरी ओर चील ने अपनी भूख और प्यास को संयम से दबा लिया। उसने पूरी निष्ठा और श्रद्धा के साथ अगली सुबह व्रत का पारण किया। समय बीता। अगले जन्म में चील और सियारिन ने ब्राह्मण परिवार में जन्म लिया। चील बड़ी बहन बनी और उसका नाम रखा गया शीलावती। उसकी शादी बुद्धि सिंह नामक पुरुष से हुई। वहीं सियारिन छोटी बहन बनी और उसका नाम पड़ा तुकपुरावती। उसकी शादी कंचनवटी नगर के राजा मलाइकेतुवत से हुई और वह रानी बन गई। भगवान डेरा के जीत वाहननीट की कृपा से शीलावती के साथ सुयोग्य और बलवान पुत्र हुए, परंतु कपूरावती के सारे बच्चे जन्म लेते ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते थे। समय के साथ शीलावती के सातों पुत्र बड़े हुए और वे राजा के दरबार में सेवा करने लगे। उन्हें देखकर कपूरावती के मन में ईर्ष्या की ज्वाला उठी। वह मन ही मन सोचने लगी। कपूरावती ने सोचा, मेरे सारे बच्चे मर जाते हैं, पर मेरी बहन के सातों पुत्र जीवित हैं और यश पा रहे हैं। यह अन्याय है। क्रोध और ईर्ष्या में अंधी होकर उसने राजा से आदेश दिलवाया कि शीलावती के सातों पुत्रों का वध कर दिया जाए। राजा रानी की बातों में आ गया और सातों पुत्रों के सिर कटवा दिए। फिर रानी ने 7 नए बर्तन मंगवाए, उनमें कटे हुए सिर रखवाए और लाल कपड़े से ढककर शीलावती के घर भिजवा दिए। जब यह घटना घटी तो भगवान जीत वाहन अत्यंत दुखी हुए। वे प्रकट हुए और उन्होंने मिट्टी से सातों भाइयों के नए सिर बनाए। फिर उन्होंने उन सिरों को धड़ से जोड़कर उन पर अमृत छिड़का। चमत्कारिक रूप से सातों पुत्र जीवित हो उठे और हंसते खेलते अपनी मां के पास लौट आए। दूसरी ओर कपूरावती द्वारा भेजे गए सिर जड़ हो गए और मिट्टी में बदल गए। उधर कपूरावती बेचैन थी। वह सोच रही थी कि उसकी योजना सफल हुई या नहीं। जब बहुत देर तक कोई समाचार नहीं आया तो वह स्वयं शीलावती के घर गई। वहां उसने देखा कि सातों पुत्र जीवित हैं और आनंद से रह रहे हैं। यह देखकर वह स्तब्ध रह गई और वहीं बेहोश होकर गिर पड़ी। जब उसे होश आया तो उसने रोते हुए अपनी बहन को सारी सच्चाई बता दी।
उसे अपने पाप और ईर्ष्या का गहरा पछतावा हो रहा था। भगवान पंडित जीत वाहन इसकी कृपा से शीलावती को अपने पूर्व जन्म की बातें याद आ गईं। उसने कपूरावती को साथ लेकर उसी पाकड़ के वृक्ष के पास पहुंचकर सब रहस्य बताया। शीलावती बोली, बहन, पिछले जन्म में हम दोनों यही व्रत करती थीं। मैंने नियम का पालन किया, पर तुमने शव का मांस खा लिया था। यही कारण है कि आज तुम्हें संतान सुख नहीं मिला। यह सुनकर कपूरावती रो पड़ी और उसने भी व्रत करने का संकल्प लिया और अगले साल उस भी पुत्र की प्राप्ति हुई। हे भगवान जीतवाहन, जैसे आपने शीलावती के 7 पुत्रों की रक्षा की, वैसे ही इस व्रत को करने वाले सभी भक्तों के बच्चों की भी रक्षा करें। जो इस कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनता है और व्रत का पालन करता है, उसे संतान सुख और समृद्धि अवश्य प्राप्त होती है। बोलिए जीतिया माता की जय। बोलिए जीतवाहन भगवान की जय।